हेलो फ्रेंड्स, फिर से और एक बार स्वागत है आप सबों को मेरे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है ओसोल्ड ब्लॉग्स। मैं हूं ओसोल्ड और आज मैं करने वाला हूं एक मेरे नए ट्रिमर की अनबॉक्सिंग जिसे मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था और जो कि आज मेरे पास डिलीवर हो चुकी है। सो गाइस, आज मैं करने वाला हूं इसकी अनबॉक्सिंग। सो आप इस वीडियो को पूरी की पूरी बिना स्किप किए देखें और अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सो गाइस, ये रही वो ट्रिमर जिसे मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था, आप देख सकते हैं। सबसे पहले मैं इसके रैपर को हटाऊंगा। आप देख सकते हैं। ये रही वो प्रोडक्ट जिसे मैंने फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया था। इसकी प्राइस है 292 रुपीज़। आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब मैं इसकी करने वाला हूँ अनबॉक्सिंग। सबसे पहले तो मैं इसकी हटा लेता हूँ। इसे कर लेते हैं। इसे कर सो गाइस, ये रही वो ट्रिमर जिसे मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। इसे कर लेते हैं साइड। सबसे पहले बात करते हैं हम इसके। ये है एक प्रोफेशनल ट्रिमर जिसे हम यूज़ करते हैं अपना हेयर कट करने के लिए या फिर अपनी बियर्ड को कट करने के लिए। ये मतलब कि रिचार्जेबल ट्रिमर है। इसे हम आप यहाँ पे देख सकते हैं।